ये गैजेट आप लोग के घर में तो जरूर होना चाहिए। तो इस गैजेट का नाम है ऑटोमेटिक वाटर डिस्पेंसर। ये पानी तो बहुत अच्छे से डिस्पेंस कर देता है, लेकिन आज हम इससे ऑयल निकालने का ट्राई करेंगे। तो बॉक्स के अंदर हमें कुछ बेसिक सी चीजें देखने मिल जाती है, जैसे कि पाइप, हमारा मेन मशीन, यूजर गाइड, चार्जिंग केबल एंड ये नल देखने मिल जाता है। इसे चालू करने के लिए कुछ इस तरीके से इसके नल को लगा लेना है एंड नीचे से पाइप को भी लगा लेना है। ये डिस्पेंसर रिचार्जेबल है, तो आप इसे किसी भी चार्जर से चार्ज कर सकते हैं। इसके ऊपर दिया हुआ है एक रेड कलर का बटन, जिसे दबा के ये हो जाता है चालू। तो यहाँ पर मैंने इसे 15 लीटर्स के ऑयल के कैन में डाल दिया है। स्टार्टिंग में बहुत कम ऑयल निकल रहा था, लेकिन जैसे मैंने इसे ऊपर उठाया वैसे ही ऑयल का फ्लो थोड़ा बढ़ गया। इस गैजेट से अगर आप ऑयल निकालते हैं तो ऑयल गिरने के चांसेस भी कम हो जाते हैं एंड 1 मिनट से कम में करीब 1 लीटर ऑयल आराम से निकल जाता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को करिए लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब।